तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ 6 लाख के अंदर में आने वाली टॉप 3 बेस्ट ट्रैक्टर्स के बारे में, जिसे कि हमारे मिडिल क्लास किसान भाई कुछ ज्यादा ही प्रेफर करते हैं। और लास्ट वाली ट्रैक्टर की प्राइस में आप एक बाइक खरीद सकते हो, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। बाइक नंबर 3 पे आती है महिंद्रा 265 DI XP प्लस, जिसमें आपको 3 सिलेंडर का डीजल इंजन देखने को मिलता है और इसकी एक्स शोरूम प्राइस है 5,83,000 रुपए। और मेरे भाई नंबर 2 पे आती है स्वराज 825 XPM। अब भाई स्वराज का ट्रैक्टर है तो इसमें आपको पावर कूट के देखने को मिलेगी और इस ट्रैक्टर की एक्स शोरूम प्राइस है 5,20,000 रुपए। अब लास्ट वाली ट्रैक्टर को जानने से पहले अगर आप भी एक कट्टर हिंदू हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करना और कमेंट में दिल से जय श्री राम जरूर लिख देना मेरे भाई। अब भाई फाइनली नंबर 1 पे आती है दुनिया की सबसे ज्यादा सस्ती ट्रैक्टर यानी कि आइसर 312,